वेलकम माय चैनल एवरीवन। अच्छा जी, टुडे वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है जो पाकिस्तान में मेरे कस्टमर्स हैं जिनके पास मान वाल्वो के ट्रक्स हैं, चाहे वो कंपनी में है चाहे प्राइवेट है। जितने भी मान वाल्वो जर्मनी के जो भी ट्रक हैं कैनेडियन, किसी में भी प्रॉब्लम हो आप हमारे साथ रब्ता करें। मेरा नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है। डायरेक्टली आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे लोकेशन भेजेंगे, पूरे पाकिस्तान में हम काम करेंगे। तो इस ट्रक में स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी, एनएलसी का ट्रक है। इसको हमने डायग्नोस किया, स्टार्ट किया प्रॉपर। कुछ इलेक्ट्रिकल फॉल्ट है, काम लंबा था, पहले वीडियो नहीं बनाई। तो इसलिए माशाल्लाह कुछ टेक्नीशियन भाई पहले भी आए हैं, क्लियर नहीं हुआ, उन्होंने कुछ काम खराब भी किया है। जब एक गाड़ी पे आप जाते हैं तो उसके ग्रिप वगैरह खराब ना करें, स्पेशल इन गाड़ियों के, क्योंकि इनके ग्रिप दोबारा नहीं मिलते, चाहे एक सेंसर को हो चाहे कंप्यूटर के। इसके भी एक कंप्यूटर वाले ग्रिप में प्रॉब्लम थी। ट्रक में अभी मिसिंग भी है, पहले स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी, अभी ट्रक के अंदर मिसिंग है। सीट साहब थोड़े आगे आ जाए तो उधर से पकड़े इसको, थोड़ा उधर, बस सही है, अभी रास्ता बंद, आ जाएंगे। ये भी इस ट्रक के अंदर मिसिंग भी है। फर्स्ट इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी, अभी इसके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है। आपको साउंड से आइडिया हो रहा होगा। ये स्मोक सिस्टम इसका है, नीचे बहुत फेंक रहा है, दूसरी तरफ है। इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम भी हम क्लियर करेंगे। आ जाएंगे, सीट साहब कोड दिखा दे जरा। चलिए, जाल टेस्ट की मैंने एक कंप्लेन की थी। ये इसके अंदर भाई ये कोई प्रोग्रामिंग वगैरह का काम नहीं करता। इसके अंदर ये इंजेक्टरों का कोड भी है, ट्रक के इंजेक्टर में प्रॉब्लम है। ये देखिए, इसके अंदर इधर कोई पैरामीटर नहीं है। ईसीएम के अंदर पैरामीटर लाजम हमें चाहिए, इतना महंगा टूल है। बस जाल टेस्ट वाले भी धोखेबाज ही हैं। भी हम इसके पीडीएम को देखते हैं। ये जाल टेस्ट इंटरनेशनल आज मैंने इसको लगाए हुए, मैंने आप लोगों को बताया था कि इंटरनेशनल हम इंशाल्लाह पाकिस्तान में लेके आए, ताकि जितनी भी गाड़ियां पाकिस्तान के अंदर हम उसके ऊपर काम करें। अभी देखें, इसके पैरामीटर में सिर्फ मॉडिफाई पैरामीटर में कोई की प्रोग्रामिंग नहीं है, ठीक है, ये ज़हन में रखें। ना ईडीसी में है ना इसमें है। तो आप इसमें क्या करेंगे फिर जब ये कोई चाबी का प्रोग्राम नहीं करता? वो कुछ लोगों को मैं बताता हूँ ना कि जाल टेस्ट काम नहीं करता। अभी आपको पता है मैं जाल टेस्ट का यूजर हूँ, सेल भी करता हूँ। डायग्नोस्टिक के लिए सही है, लेकिन कोई प्रोग्राम नहीं करता। एक बंदा कहता है मैं 25-30 हजार रियाल लगाऊं और ये प्रोग्राम भी करे, ये प्रोग्राम नहीं करेगा। और ये ट्रक को बंद कर दें, थोड़ा बंद करके स्विच ऑन कर दें। जाल टेस्ट 100% है, किसी किस्म की प्रोग्रामिंग नहीं करता। तो आप, मेरे पास अभी सारे ओरिजिनल टूल भी हैं, स्विच दोबारा ऑन कर दें जी, ये ठीक है। मेरे पास ओरिजिनल टूल भी हैं, आप लोगों को पता है, और ये भी हैं। पहले मैंने ओरिजिनल लिए हैं, फिर ये वाले लिए हैं, तो इसलिए आप ओरिजिनल टूल लेने की कोशिश करें। आ जाए जी, थोड़ी सी मेजरमेंट देख लें इसकी हसीब साहब। ये इसका सिस्टम डिस्प्ले है। मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें, और जिन लोगों को ऑनलाइन के चक्कर है ना, जिनको ट्रेनिंग चाहिए ऑनलाइन की, ये है जब ऐसे आप जाके गाड़ी में सिस्टम लगाएंगे, मैं एनी डिस्क के जरिए उसको कंट्रोल कर लूंगा। अभी नेक्स्ट इसका डिस्प्ले आ जाएंगे। ये ट्रक टीजीएस है, 2017 मॉडल, एनएलसी कंपनी है उसका है। तो इसके काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स थी, हमने इनको क्लियर की हैं। ट्रक में स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी, अभी नेक्स्ट मिसिंग प्रॉब्लम है, इंजेक्टर का फॉल्ट है, वो हमने क्लियर किया है। इसका कोई ईडीसी कनेक्ट नहीं हो रहा था, कुछ ए टू जेड प्रॉब्लम इसके अंदर हमने अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर कर दी है। तो रोजे सर, अभी हम इसका ZBR स्कैन करते हैं। आ जाओ ना शौकत साहब, एक मिनट स्टॉप करें थोड़ा। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब।
वालेकुम सलाम। अच्छा जी, इधर आर्मी में इस साइड के इंचार्ज हैं, इन्होंने हमें काफी ट्रकों के ऊपर बुलाया है। हम पहले भी हैं, आपने वीडियो देखी अभी भी। तो सर आपका काम हम कैसा कर रहे हैं? ये काम बहुत अच्छा है। जी लिहाजा ये तकरीबन सारी कंप्यूटराइज गाड़ी हैं, इनके लिए लैपटॉप का होना जरूरी है। और ये तकरीबन हम मैक्सिमम 3-4 मान डैम्परों के ऊपर काम करा चुके हैं। ये काम तकरीबन तसल्ली बख्श होता है। जी जी। और सर और कितने टाइम के अंदर हो रहा है और काम? तकरीबन ज्यादा मैक्सिमम आधा घंटा 15 मिनटों के अंदर अंदर ये तकरीबन जो है ना अपना पूरा इसको रीशेड्यूल करके दोबारा इसको सलफ लगा देते हैं और ये बहुत आसान तरीके से हो जाता है। ये जी इनके जितने भी ट्रक खराब थे अल्हम्दुलिल्लाह कि 10-15 मिनट के अंदर जो है ना हमने सारे ट्रक क्लियर किए हैं। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। पाकिस्तान के अंदर जितने भी जर्मन ट्रक है इंशाल्लाह गारंटी वाला फाल देंगे, ट्रकों को क्लियर करेंगे, चाहे बस है चाहे ट्रक है। मेरा नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है और जिन लोगों को ट्रेनिंग चाहिए वो भी अगेन से स्टार्ट है, आप हमारे पास आ सकते हैं। मेरा नंबर वीडियो के अंदर भी मौजूद होता है, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मौजूद होता है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज।